नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज हम बात करेंगे मोबाइल चार्जर के बारे में। तो जो मोबाइल का चार्जर होता है उसमें ची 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 की आवाज़ आने लगती है। जैसे जब भी नया चार्जर लाते हैं या जो भी हमारा फ़ोन के साथ नया चार्जर आता है, शुरू में जो है बहुत ही अच्छा कार्य करता है, लेकिन कुछ महीने बाद जो है उसमें ची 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 की हल्की सी आवाज़ आती है। नाइट में जब भी फ़ोन आप चार्ज करेंगे तो ध्यान देंगे तो उसमें से एक आवाज़ आती रहती है। और कुछ जो है चार्जर होते हैं उनमें काफ़ी तेज़ आवाज़ आती है। तो इस टाइप के चार्जर को जो है अपने फ़ोन में लगाना चाहिए या ना लगाना चाहिए। इनसे फ़ोन जो है ख़राब हो सकता है या नहीं ख़राब हो सकता है। तो इसी के बारे में आज चर्चा करेंगे और उसके बारे में पूरी बात बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो और आपको बताते हैं। तो जो चार्जर होता है मोबाइल के साथ आता है या हम लोग जो है अलग से चार्जर लेकर आते हैं, तो उसके अंदर जो है एक इलेक्ट्रॉनिक जो है प्लेट होती है और उसमें काफ़ी इलेक्ट्रॉनिक जो है कंपोनेंट लगे होते हैं। जैसे उसके अंदर एक कॉइल लगा होता है और डायोड भी लगे होते हैं और रेजिस्टेंस भी लगा होता है, आईसी भी लगी होती है और रेगुलेटर आईसी वगैरह, ये सारे कंपोनेंट होते हैं। तो उसमें जो है कुछ जो है चिप लेवल जो है मतलब सर्किट होते हैं और कुछ जो है हाथ से इनमें कंपोनेंट वगैरह लगाए जाते हैं। तो बात ये आ जाती है, जो चार्जर के जो है चार्जर में जो आवाज़ आती है उसके अंदर जो है चोक टाइप की एक कॉइल लगी हुई होती है और उसमें क्या होता है, कॉइल जो है हीट होकर थोड़ा लूज हो जाती है। तो कॉइल जब हीट हो जाती है तो थोड़ी सी लूज हो जाती है। उस वजह से क्या होता है, उसमें जो मैग्नेट फील्ड बनती है तो उसकी आवाज़ आने लगती है। तो उसकी आवाज़ आने की वजह से जो चार्जर के पास हम थोड़ा सा कान लगाएं या थोड़ा सा दूरी हो या फिर नाइट में देखें तो चार्जर से जो है हल्की आवाज़ जो है हमें सुनाई पड़ती है। चार्जर जो है जब हीट हो जाता है तब इस टाइप की जो है चार्जर में प्रॉब्लम आने लगती है। लेकिन होता क्या है कि इससे अगर हम फ़ोन को चार्ज करेंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। चार्जर में आवाज़ नहीं आ रही है और उससे हम फ़ोन चार्ज कर रहे हैं, और जिसमें चार्जर में आवाज़ आ रही है उससे हम फ़ोन चार्ज कर रहे हैं, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप आसानी से फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं, लगातार चार्ज करें, कोई समस्या आने वाली नहीं है। क्योंकि चार्जर हमारा सही रूप से कार्य कर रहा है। वो जो आवाज़ आ रही है वो अंदर से कॉइल की आवाज़ आ रही है और कॉइल थोड़ी सी लूज हो जाती है हीट होकर, इस वजह से उससे जो है आवाज़ आने लगती है। तो आप इस टाइप के चार्जर को लगा सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। लेकिन अगर चार्जिंग में प्रॉब्लम आ रही है, चार्जिंग वोल्टेज कम आ रहे हैं या चार्जिंग एम्पीयर सही नहीं आ रहे हैं, तब आपको चार्जर चेंज करना चाहिए और दूसरा चार्जर जो है लगाना चाहिए। लेकिन अगर उसमें से बहुत हल्की सी आवाज़ आ रही है तब कोई समस्या नहीं है, लेकिन तेज़ आवाज़ आ रही है तो फिर वो चार्जर यूज करने लायक नहीं है। तेज़ आवाज़ आने का मतलब ये जो है उसके अंदर जो मैग्नेट फील्ड बन रहा है कॉइल के अंदर, और उसका मतलब ये जो है उसमें वाइब्रेशन भी हो रहा होगा, तो उस वजह से वोल्टेज में भी प्रॉब्लम आ सकती है। तब आप वो चार्जर यूज ना करें। लेकिन अगर बहुत हल्की सी बीप आ रही है, मतलब बहुत हल्की सी आवाज़ सुनाई दे रही है, तब आप चार्जर जो है वही लगा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमने आपको बताया कि ये जो है चार्जर कौन सा जो है बीप वाला यूज करना चाहिए, कौन सा यूज नहीं करना चाहिए, और जिसमें आवाज़ आ रही है तो क्या समस्या आती है। तो यही सारी चीज़ें अभी मैंने आपको बताएं। तो दोस्तों ये वीडियो हमारा पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।